रेड-आई तबीयतन मरासी बर्ड है क्योंकि इसे ठंड बहुत ज़्यादा लगती है। तो इस ठंडे मौसम में हमने अपने रेड-आई बच्चों का ख़ास ख़्याल रखना है। करना ये है कि आजकल आपको पता ही है कि 15 से 20 दिनों वाले जो बच्चे होते हैं ना, वो बॉक्स के अंदर ही जब ड्रॉपिंग करते हैं तो सारा सरफेस जो है वो गीला हो जाता है। हवा में पहले ही नमी की मिकदार बहुत ज़्यादा है, ठंड इतनी पड़ रही है कि वो ड्रॉपिंग खुश्क नहीं हो पाती। अगर वो बच्चे उस गीले सरफेस पे ही रहेंगे तो उनको सर्दी लगेगी और सर्दी लगने की वजह से वो मर भी सकते हैं। तो करना ये है कि इन बच्चों को आपने पहले बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालने के बाद वो जो सरफेस है उसकी सफाई मत करें, सिर्फ आधी इंच के करीब आपने वुड चिप डाल देनी है, जिसे हम बुरा कहते हैं। उसकी आधी इंच की जब आप लेयर डाल देंगे तो उससे वो सारा सरफेस खुश्क हो जाएगा। इससे ज़्यादा मत डालिएगा वरना आपके बच्चे उसके अंदर ही धंस जाएंगे। तो इस तरह भी आप अपने रेड आई की मोर्टेलिटी को कम कर सकते हैं।